तो गाइस मेरे सामने है ट्रायम्फ की टाइगर 900। आप देख करके बताओ कैसी लग रही है आपको। एंड गाइस वन ऑफ द फाइनेस्ट एंड रिफाइनेस्ट इंजन है इसमें। सो गाइस दैट लुक्स क्वाइट अमेजिंग। गाइस चेक करो यार कितनी प्यारी लग रही है वाइट कलर में। एंड हैव अ लुक यार। सो गाइस हैव अ लुक। आप इसकी साउंड सुनो। सो गाइस कैसी लगी आपको वीडियो। आप मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं एंड मोर बाइक कंटेंट्स के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए गाइस बाय बाय, टेक केयर।